क्या आपका भी यूरिन लीक हो जाता है खांसते समय, हंसते समय या एक्सरसाइज करते समय? ये होता क्यों है? तो आपको बता देते हैं, हमारी पेल्विक की मसल्स जो होती हैं वो वीक हो जाती हैं। प्रेशर को, यूरिन के प्रेशर को वो कंट्रोल नहीं कर पाती, लोड नहीं हो पाता उस पर, तो अपने आप हमारा यूरिन लीक हो जाता है, निकल जाता है। और इस कंडीशन को कहते हैं इनकंटिनेंस ऑफ यूरिन या फिर स्ट्रेस इनकंटिनेंस ऑफ यूरिन। तो इस प्रॉब्लम के लिए होम्योपैथिक का सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट होता है। अगर इस तरीके की समस्या है तो स्क्रीन के नीचे से नंबर लीजिए। मैं डॉक्टर शीतल शर्मा आपकी इस प्रॉब्लम को हमेशा के लिए ख़त्म करूंगी। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बाय बाय।